الرحمن الرحیم. آج ہم آڈیٹنگ کے سلسلے کے 11th پروگرام کے ساتھ حاضر ہیں. اب تک ہم نے سلسلے میں 10 پروگرام کیے ہیں جس میں کہ آڈیٹنگ کے سکوپ اور آڈیٹنگ کے طریقہ کار کے بارے میں بات کی گئی تھی. آج ہم آتے ہیں اس پروگرام کے اختتامی حصے کی طرف جہاں پہ کہ ہم آڈٹ رپورٹ کے بارے میں بات کریں گے. جو کچھ بھی آڈیٹر کرتا ہے, جو اقدامات بھی آڈیٹر اٹھاتا ہے, جو بھی جانچ پڑتال وہ کرتا ہے, جو بھی چیکنگ, ویریفیکیشن, انویسٹیگیشن, جو بھی کچھ آڈیٹر کرتا ہے, وہ صرف ایک مقصد کے لیے کرتا ہے, اور وہ مقصد یہ ہے کہ اپنے سارے کام کے بعد, اپنے سارے کام کے اختتام پر وہ ایک رپورٹ جاری کر سکے. تو آڈیٹ رپورٹ آڈیٹ کے کام کے سلسلے کی سب سے اہم کڑی ہے. آج ہم دیکھیں گے کہ آڈٹ رپورٹ کی مختلف قسمیں کیا ہیں اور آڈٹ رپورٹ میں کیا کچھ شامل کیا جاتا ہے. آڈٹ رپورٹ کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے لگائیے کہ کمپنی کے جو مختلف سٹیک ہولڈرز ہیں, یعنی وہ لوگ جن کا مفاد کمپنی کے ساتھ وابستہ ہے, وہ صرف اور صرف آڈٹ رپورٹ پہ ڈیپینڈ کرتے ہیں. دیکھیے, مثال کے طور پر کمپنی کے شیئر ہولڈرز, کمپنی کے کریڈیٹرز, کمپنی کے لینڈرز, کمپنی کے سپلائرز, کمپنی کے کسٹمرز, کمپنی کے امپلائیز, کمپنی کے مینیجرز, کمپنی سے وابستہ دوسرے لوگ, مثلا ٹیکس اتھارٹی یا سوسائٹی ایٹ لارج, یہ تمام لوگ کمپنی کے سٹیک ہولڈرز کہلاتے ہیں. ان سب لوگوں کا مفاد کمپنی کے ساتھ وابستہ ہے. ان سب لوگوں کو کمپنی سال کے بعد فائنینشیل سٹیٹمنٹس بھیجتی ہے کہ کمپنی نے پچھلے سال میں کیا منافع کمایا یا کیا نقصان بنایا, یا اس سال کے اینڈ پہ کمپنی کی فائنینشیل پوزیشن کیا تھی. اب ان سٹیک ہولڈرز کے پاس آڈٹ رپورٹ کے علاوہ اور کوئی ذریعہ نہیں ہے جس سے وہ یہ جان سکے کہ جو فائنینشیل سٹیٹمنٹس ان کو بھیجی گئی ہیں وہ کتنی قابل اعتبار ہیں, وہ درست ہیں کہ نہیں ہیں, یا ان کے کون سے حصے درست ہیں یا کون سے حصے جو ہیں وہ درست نہیں ہیں. ان تمام باتوں سے ظاہر ہوتا ہے کہ آڈٹ رپورٹ آڈیٹر کے کام کا سب سے اہم حصہ ہے, اور اپنی رپورٹ لکھتے وقت آڈیٹر کو زیادہ سے زیادہ احتیاط کے ساتھ کام لینا چاہیے, کیونکہ بہت سارے لوگ, بہت سارے اسٹیک ہولڈرز کلی طور پر آڈٹ رپورٹ پر انحصار کرتے ہیں. یہاں میں ایک اور بات عرض کروں کہ فائنینشیل سٹیٹمنٹس بہت سے لوگ بہت سے کاموں کے لیے استعمال کرتے ہیں. کمپنی ان رپورٹس کو استعمال کرتی ہے اگلے کے منصوبے بنانے کے لیے, انویسٹرز ان فائنینشیل رپورٹس کو دیکھ کے اپنی انویسٹمنٹ کرتے ہیں, اسٹاک بروکرز یا جو لوگ اسٹاک ایکسچینج پہ انویسٹمنٹ کرتے ہیں وہ کمپنی کے فائنینشیل سٹیٹمنٹس کو دیکھ کے انویسٹمنٹ کے فیصلے کرتے ہیں. اب اگر یہ فائنینشیل سٹیٹمنٹس کے درست ہونے کے بارے میں کوئی سرٹیفکیٹ موجود نہ ہو تو ان فائنینشیل سٹیٹمنٹس کی بنیاد پہ جو فیصلے کیے جائیں گے وہ بھی غلط ہو جائیں گے. لہذا آڈٹ رپورٹ کا صحیح ہونا بہت ہی اہم اور ضروری چیز ہے. ایک دفعہ کمپنی کے اکاؤنٹس آڈٹ ہو جائیں تو آڈیٹڈ اکاؤنٹس, یعنی وہ اکاؤنٹس جن پہ کہ آڈیٹر نے ایک صاف رپورٹ دی ہے, ایک قانونی حیثیت اختیار کر لیتے ہیں. آڈیٹڈ اکاؤنٹس کو ایویڈنس کے طور پہ بھی کورٹ میں استعمال کیا جا سکتا ہے. لہذا آڈٹ رپورٹ کی اہمیت بہت زیادہ ہے, اور اس کو تیار کرنے میں آڈیٹر کو بہت زیادہ احتیاط کی ضرورت ہے. عام طور پہ جب لفظ آڈٹ رپورٹ استعمال کیا جاتا ہے تو اس سے مراد لی جاتی ہے ایک کمپنی جو سال کے اختتام پر اپنے اکاؤنٹس کو آڈٹ کرواتی ہے, اور ان آڈٹس کے بارے میں, ان اکاؤنٹس کے بارے میں جو آڈیٹر اپنی رپورٹ دیتا ہے وہ آڈٹ رپورٹ ہوتی ہے. یہ بات تو درست ہے, لیکن اس کے علاوہ بھی بہت سارے ایسی سچویشنز ہیں جہاں پہ کہ آڈٹ رپورٹ حاصل کی جا سکتی ہے. مثال کے طور پہ, اگرچہ قانونی طور پہ پارٹنرشپس اور سول پروپرائٹرز کے لیے یہ ضروری نہیں ہے کہ وہ اپنے اکاؤنٹس کو آڈٹ کروائیں, لیکن اکثر بزنس مین جو پارٹنرشپ یا سول پروپرائٹرشپ چلا رہے ہیں وہ اپنی تسلی کے لیے اپنے اکاؤنٹس کو آڈٹ کرواتے ہیں. ظاہر ہے اس آڈٹ کے اختتام پر بھی جو رپورٹ دی جاتی ہے وہ بھی آڈٹ رپورٹ ہی کہلاتی ہے, لیکن اس آڈٹ رپورٹ کی قانونی حیثیت نہیں ہوتی, اور اس آڈٹ رپورٹ کا دائرہ عمل یا اسکوپ اور ڈیٹیل آف آڈٹ جو ہے وہ پارٹنر یا سول پروپرائٹر کی مرضی کے مطابق ہوتی ہے. جو کمپنیز سال کے آخر میں آڈٹ کرواتی ہیں اس کی تفصیلات جو ہے وہ کمپنیز ایکٹ نے طے کرتی ہیں, کیونکہ یہ آڈٹ جو ہے وہ قانون کے تحت کروایا جاتا ہے, قانون کی وجہ سے کروایا جاتا ہے, تو اس کا اسکوپ
और ऑडिट रिपोर्ट की एक्सटेंट या डेप्थ जो है उसकी डिटेल जो है वो कंपनी एक्ट ने वाजे कर दी है, इसके बारे में हम आगे चल के देखेंगे। उसके अलावा देर कुड बी स्पेशल पर्पस ऑडिट्स, यानी ख़ास मकसद के लिए ऑडिट करवाए जा सकते हैं और उन ख़ास मकसद के लिए करवाए गए ऑडिट्स की रिपोर्ट भी उन्हीं मकासद के मुताबिक होती है। मिसाल के तौर पे अगर कंपनी को ये अंदेशा है कि उसके अकाउंट से मार्केट या किसी डिपार्टमेंट में कोई फ्रॉड हो रहा है, तो वो एक ऑडिटर को अपॉइंट कर सकती है कि वो उस फ्रॉड की इन्वेस्टिगेशन करे, इन्वेस्टिगेशन करके बताए फ्रॉड हो रहा है या नहीं हो रहा है, अगर हो रहा है तो किस एक्सटेंट का है, किस तरह हो रहा है, कितना नुकसान हो चुका है और नुकसान से कैसे बचा जा सकता है। अब इस फ्रॉड इन्वेस्टिगेशन की रिपोर्ट जाहिर है कि इस असाइनमेंट के मुताबिक होगी, जितना डीप ये असाइनमेंट होगा या जितना वसी असाइनमेंट होगा उसी हिसाब से रिपोर्ट दी जाएगी। इसी तरह ऐसा भी होता है कि कंपनीज अगर कोई और चलता हुआ कारोबार ख़रीदना चाहें या किसी और कंपनी को परचेज़ करना चाहें तो उस कंपनी को ख़रीदने से पहले वो उसके हिसाब किताब की जांच पड़ताल करवा लेती हैं या उनको अच्छी तरह देख लेती हैं कि क्या वो कंपनी इस काबिल है कि उसे ख़रीदा जाए, क्या वो मुनाफा बख्श है, क्या उसकी फाइनेंशियल पोजीशन जो है वो मजबूत है। तो इस मकसद के लिए वो किसी ऑडिटर को अपॉइंट करती हैं कि वो जा के इस मकसद के लिए उस कंपनी के हिसाब किताब की जांच पड़ताल करे। ऐसी जांच पड़ताल को हम आमतौर पे ड्यू डिलीजेंस कहते हैं। अब ड्यू डिलीजेंस एक बड़ा ही टेक्निकल और अहम काम है और इसकी रिपोर्ट ड्यू डिलीजेंस के मकसद के मुताबिक ही तैयार की जाती है। उसके अलावा अगर कोई कंपनी लिक्विडेट हो रही हो, यानी दिवालिया करार दी जा चुकी हो और उसके सारे अमूर को बंद करना हो, तो अक्सर अदालत इस मकसद के लिए ऑडिट फर्म्स को अपॉइंट करती है। किसी ऑडिटर को ये जिम्मेदारी दी जाती है कि वो कंपनी के तमाम एसेट्स को टेक ओवर कर ले, उनको फरोख्त कर दे मुनासिब तरीके पे और उससे हासिल की जाने वाली रकम से फर्दन फर्दन तमाम क्रेडिटर्स और बाद में शेयर होल्डर्स को पेमेंट कर दे। तो इस अगर कोई ऑडिटर इस काम के लिए अपॉइंट किया जाता है तो वो हर 3-6 महीने बाद या साल के बाद एक रिपोर्ट जारी करता है जिसमें वो ये बताता है कि अब तक कौन सी एसेट्स बेची गई हैं, कितनी रकम हासिल हुई है, कितना खर्चा हुआ है और बाकी कितनी रकम क्रेडिटर्स या शेयर होल्डर्स में तकसीम की गई है। तो और वो इस ये रिपोर्ट भी ज़ाहिर है ऑडिट रिपोर्ट ही कहलाती है। अब हम आते हैं जो साल के आखिर में ऑडिट किया जाता है और उसकी जो रिपोर्ट दी जाती है उसकी एग्जाम क्या है। अब ऑडिटर यहाँ तो एक क्लीन रिपोर्ट देगा यानी सब ठीक है, या फिर वो क्वालिफाइड रिपोर्ट देगा कि आम तौर पर तो सब ठीक है लेकिन कुछ बातें ठीक नहीं है, या फिर ऑडिटर एक एडवर्स रिपोर्ट देगा कि कुछ भी ठीक नहीं है, या जो कंपनी में गलतियां हैं, जो हिसाब किताब में या फाइनेंशियल स्टेटमेंट में गलतियां हैं वो इस नोयत की हैं कि अकाउंट्स काबिल एतबार नहीं रहे, या फिर ऑडिटर अपने इंस्पेक्शन के बाद ये कह सकता है कि मैं रिपोर्ट देने की पोजिशन में ही नहीं हूँ। लेकिन इन चारों एग्जाम पे गौर करने से पहले हम पहले ये देखेंगे कि कानून क्या कहता है कि ऑडिटर अपने सालाना ऑडिट में के बाद जो रिपोर्ट जारी करे उसमें किन अमूर का अहाता करे, किस किस बात पे अपनी रिपोर्ट दे। तो बुनियादी तौर पे इसको ऑडिट रिपोर्ट को दो हिस्सों में तकसीम किया जा सकता है। पहली स्टेज पे ऑडिटर कहता है कि उसने क्या किया, ऑडिटर कहता है कि मैंने फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स देखी, फाइनेंशियल स्टेटमेंट के साथ रिलेटेड रिकॉर्ड्स वाउचर्स वगैरह देखे, और फिर ऑडिटर ये कहता है कि मुझे अपने काम के लिए यानी ऑडिट के काम के लिए जिस एडिशनल इंफॉर्मेशन की मालूमात की ज़रूरत थी या तफसीलात की ज़रूरत थी वह सब मुझे मुहैया की गई या मुझे मुहैया हो गई, या फिर वो कहेगा कि मुझे मुहैया नहीं हुई। ये है ऑडिटर ने क्या किया, यानी उसने मुआयना किया और तफसीलात हासिल की। दूसरे हिस्से में ऑडिटर कहता है कि उसने क्या पाया, यानी जो कुछ उसने देखा उसके बारे में उसकी राय क्या है। तो इस राय को चार पहलू हैं। पहले वो अपनी राय देगा कि कंपनी की अकाउंटिंग पॉलिसीज़ जो हैं वो कैसी थी, वो दुरुस्त हैं, कानून के मुताबिक हैं, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स के मुताबिक हैं, इंडस्ट्री की प्रैक्टिस के मुताबिक हैं कि नहीं हैं। दूसरी राय वो ये देगा कि कंपनी के जो अकाउंटिंग रिकॉर्ड्स हैं, लेजर, जर्नल, वाउचर्स वगैरह जो हैं, क्या वो अच्छी हालत में है, क्या वो काबिल एतबार हालत में है, क्या वो कंप्लीट है, क्या वो कॉम्प्रिहेंसिव है, क्या उनमें कोई अहम बात रह तो नहीं गई। तीसरी राय वो ये देगा कि कंपनी के जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स हैं यानी इनकम स्टेटमेंट, फंड फ्लो स्टेटमेंट और बैलेंस शीट, क्या वो कंपनी के अकाउंटिंग रिकॉर्ड्स यानी लेजर, जर्नल, वाउचर्स उससे हम आहंग हैं कि नहीं है, उससे कंफर्म करते हैं कि नहीं है, कहीं ऐसा तो नहीं है कि कंपनी के जो फाइनेंशियल बुक्स ऑफ अकाउंट्स हैं, लेजर वगैरह हैं, वो एक और कहानी सुनाते हैं जबकि फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स जो हैं वो कोई और ही दास्तान सुनाती हैं।
और राय का आखिरी हिस्सा ये होगा कि कंपनी के जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स हैं वो कैसी हैं, क्या वो दुरुस्त हैं, क्या वो फाइनेंशियल रिकॉर्ड्स के मुताबिक हैं, और क्या वो कंपनी के मुनाफा या नुकसान की सही रिफ्लेक्शन करती हैं, क्या वो कंपनी की फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के बारे में सही मालूम मुहैया करती हैं, जिसे हम कहते हैं डू दे गिव ट्रू एंड फेयर व्यू ऑफ द कंपनीज प्रॉफिट एंड कंपनीज फाइनेंशियल पोजिशन। अगर ऑडिटर अपने सारे काम के बाद, ऑडिटिंग के बाद एक क्लीन ऑडिट रिपोर्ट देता है, तो इसका मतलब यह है कि उसने ये वो अपनी रिपोर्ट में ये बातें कहता है। पहली बात, वो ये कहेगा कि मैंने कंपनी के अकाउंट्स और रिलेटेड रिकॉर्ड्स यानी वाउचर्स वगैरह सारे एग्जामिन किए। मुझे अपने काम के लिए, ऑडिट रिपोर्ट देने के मकसद के लिए जिस मालूमात की ज़रूरत थी, जिस तफसीलात की ज़रूरत थी, वो सब मुहैया की गई, और वो इतनी थी, वो काफ़ी थी कि मैं उस पर अपनी प्रोफेशनल ओपिनियन दे सकूं। फिर वो ये राय देता है कि उसकी राय में अकाउंटिंग रिकॉर्ड्स जो हैं वो कानून के मुताबिक रखे गए हैं या अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स के मुताबिक रखे गए हैं, यानी कंपनी की अकाउंटिंग पॉलिसीज जो हैं वो दुरुस्त हैं। फिर वो ये कहता है कि कंपनी के जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स हैं यानी इनकम स्टेटमेंट और बैलेंस शीट, वो कंपनी के रिकॉर्ड्स यानी लेजर और जर्नल वगैरह के मुताबिक हैं। दोनों एक ही कहानी सुनाते हैं, दोनों एक ही बात कर रहे हैं। और आखिरी राय वो ये देता है कि कंपनी की फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स जो हैं वो ट्रू और फेयर व्यू देती है कंपनी के मुनाफे या नुकसान की और कंपनी के फाइनेंशियल पोजीशन की। यानी ऑडिटर कहता है कि वो कंपनी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट से और फाइनेंशियल रिकॉर्ड से मुतमईन है। अगर ऑडिटर को अपने काम के सिलसिले में तमाम मालूमात मिल जाती हैं, वो अकाउंटिंग रिकॉर्ड्स वगैरह को दुरुस्त पाता है और फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को दुरुस्त पाता है, तो वो क्लीन रिपोर्ट दे देता है। लेकिन अगर उसको किसी पहलू पे तसल्ली बख्श सूरत हाल नज़र नहीं आती, अगर वो किसी पहलू से मुतमईन नहीं होता, तो वो उस सूरत में वो रिपोर्ट देता है, उसे कहते हैं क्वालिफाइड रिपोर्ट। यानी वो अपनी रिपोर्ट के साथ क्वालिफिकेशंस लगा देता है, उन एरियाज़ की निशानदेही करता है जिनके बारे में वो मुतमईन नहीं है। आमतौर पर क्वालिफिकेशंस जो हैं दो या तीन एरियाज़ के मुताबिक होती हैं। क्वालिफिकेशन या तो ये हो सकती है कि अकाउंटिंग रिकॉर्ड्स जो हैं वो दुरुस्त नहीं हैं या मुकम्मल नहीं हैं या कम्प्लीट कॉम्प्रिहेंसिव नहीं है या किसी ख़ास पहलू को कवर नहीं करते, या फिर वो कह सकता है कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स जो हैं वो किसी एस्पेक्ट में दुरुस्त नहीं है। मिसाल के तौर पे ऑडिटर कह सकता है कि वो डेप्रिसिएशन की कैलकुलेशन से इतफाक नहीं करता, या जो स्टॉक की वैल्यूएशन दिखाई गई है उससे वो इतफाक नहीं करता, या जो इन्वेस्टमेंट की वैल्यू या इन्वेस्टमेंट पे प्रॉफिट या लॉस बुक किया गया है उससे वो इतफाक नहीं करता, या फिर ऑडिटर इस बात को क्वालिफिकेशन दे सकता है कि उसकी राय में किसी एक या चंद पहलुओं में कंपनी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स और फाइनेंशियल रिकॉर्ड्स जो हैं एक दूसरे से हम आहंग नहीं हैं। यहाँ एक बात का जिक्र हम ज़रूर करेंगे कि क्वालिफिकेशंस आम तौर पे माइनर नेचर की होती हैं, यानी बहुत ज़्यादा अहम नहीं होती। अगर क्वालिफिकेशंस सीरियस हो तो ऑडिटर फिर क्वालिफाइड रिपोर्ट नहीं बल्कि सिर्फ एडवर्स रिपोर्ट देगा। क्वालिफाइड रिपोर्ट में सिर्फ ऑडिटर्स उन एरियाज़ की निशानदेही करता है जिन में कोई चीज़ गैर तसल्ली बख्श है, लेकिन उसकी नीयत इतनी सीरियस नहीं है कि वो अकाउंट्स को, सारे अकाउंट्स को मुस्तरद कर दे या टोटली होली अनरिलायबल करार दे दे। सो क्वालिफाइड रिपोर्ट वो रिपोर्ट होती है जिसमें ऑडिटर अपनी चंद एरियाज़ के बारे में अपने इत्मीनान की अदम मौजूदगी का इजहार करता है। उसके बाद एक कोई ऐसी सिचुएशन हो सकती है जहाँ पर ऑडिटर कुल्ली तौर पर मुतमईन नहीं, तो फिर वो ऑडिटर जो रिपोर्ट देता है उसे कहते हैं एडवर्स रिपोर्ट। एडवर्स रिपोर्ट में ऑडिटर कैटेगोरिकली यानी साफ तौर पे कह देता है कि उसकी राय में अकाउंटिंग रिकॉर्ड्स हैं वो प्रॉपर नहीं रखे गए हैं, या फिर ये कि जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स हैं वो फाइनेंशियल रिकॉर्ड्स के मुताबिक नहीं हैं, और इसलिए वो ओपिनियन देता है कि उसकी राय में जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स हैं वो प्रॉफिट और लॉस की या फाइनेंशियल स्टेटमेंट की सही सूरत हाल नहीं बता रही। यानी ऑडिटर कहता है कि वो इन फाइनेंशियल स्टेटमेंट की दुरुस्तगी की जिम्मेदारी नहीं लेता, और उनके बारे में वो कुली तौर पर कह देता है कि वो इनसे मुतमईन नहीं है। यानी एडवर्स रिपोर्ट ऑडिटर उस सूरत में देगा जब उसके पास बहुत ज़्यादा क्वालिफिकेशंस हों या बहुत सारे ऐसे एरियाज हों जिनके बारे में ऑडिटर मुतमईन ना हो, और उसके गैर इत्मीनान की हालत ये हो कि वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स पे एतबार करने पर तैयार ही नहीं। उसके बाद हम आते हैं एक रिपोर्ट जिसे कहते हैं नो रिपोर्ट। अगर सूरत हाल ये हो, सिचुएशन ये हो कि ऑडिटर को अपने
काम करने के लिए, यानी ऑडिट के काम करने के लिए ज़रूरी मालूमात मुहैया ना की गई हो, या ऑडिटर की राय में फाइनेंशियल रिकॉर्ड्स जो है लेजर और वाउचर्स और